ये क्या डब्बा सा लेकर मेरी वीडियो बनाता रहता है। अभी इसको कोई रिएक्शन नहीं दूंगा वरना वीडियो इसकी वायरल ना हो जाए। ऐसे चुप करके बैठा रहता हूँ, घूम घाम के खुद ही वापस चला जाएगा। हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमता रहता है। मेरी प्राइवेसी इसने जीरो की हुई है। ना काका, आज नहीं तेरे मतलब की वीडियो बनने दूंगा मैं। या तो इसको कहूंगा जो भी कमाओ